आप सबको स्वागत है मेरे ड्रेस मैंने वीडियो में 2-4 दिन से तबियत खराब था इसलिए वीडियो नहीं आ रहा था। अब वीडियो नया स्टार्ट हो जाएगा। तो हम दिन की शुरुआत करते हैं चाय से। दीदी को पहुंचाने जाना है कॉलेज। हम बाइक से निकल जाते हैं स्टेशन की ओर। फाइनली हम स्टेशन पहुंच जाते हैं और स्टेशन के बाद हम पहुंच जाते हैं समस्तीपुर स्टेशन। ट्रेन में इतनी भीड़ थी कि शॉट नहीं दिखा पाए। समस्तीपुर मंदिर को दर्शन लेकर हम चल जाते हैं कॉलेज के लिए। हमारी दीदी का कॉलेज। दीदी को पहुँचाने चल जाते हैं ऊपर क्लासरूम में। फिर उसके बाद आ जाते हैं बाल बुतू को देखते झूला झूलने क्योंकि मैं भी ना झूलो। फिर क्या मैं भी झूलने लगा। फिर उसके बाद लग जाती है भूख कस के। फिर उसके बाद हम चल जाते हैं डोमिनोज। समस्तीपुर और घूम कर हम आ जाते हैं घर आने के बाद देखता धूप रहता है इसलिए मैं चल जाता हूँ छत पे धूप सेकने। फिर उसके बाद बुआ बोल देती है बाबू का कपड़ा लाने। वही तो रह गया मेरा। फिर कपड़ा लेकर हम चल देते हैं। शाबाश बेटा। तो आज का मिनी ब्लॉग यहीं पर खत्म करते हैं। डे 8 मिनी ब्लॉग में मिलते हैं। चलो ओके बाय।